for a while, so I'm sure he'll have some interesting things to say. और नहीं कुछ कुछ ऐसा नहीं है, वो पहली फिल्म से हमारा साथ है और इस फिल्म में भी कुछ ज़्यादा कुछ था नहीं, तो कहने लगे कि यार करना तो पड़ेगा, एक ही सीन करो चाहे, तो मैंने कहा बड़ी अच्छी बात है, ऐसे जुड़े रहना चाहिए। और हमारे दीनू भाई जो हैं वो तो हैं, इनके साथ भी पिछली फिल्म में काम किया था, तो बहुत अच्छी टीम है, बहुत सब लोग इतने सुलझे हुए मंझे हुए कलाकार हैं, इन सब के साथ मुझे काम करने का मौका मिला। प्रतिमा जी तो हम बहुत पुराने दोस्त हैं और साथ में थिएटर भी करते रहे हैं। इस फिल्म में मेरा जो वास्ता पड़ा है वो हुमा से और नवाज से है, बाकी लोगों के साथ मैंने अलग अलग जगहों पे शायद काम किया है, हमने दिव्या जी ने, बाकी के साथ मैं काम नहीं कर पाया, इंशाल्लाह आगे कभी मौका मिलेगा तो करेंगे ज़रूर। थैंक यू वेरी मच। और इस फिल्म में यामी गौतम है जो इस वक्त शूट कर रही है कश्मीर में, तो वो आ नहीं सकी, और विनय पाठक है हु इज़ ऑल्सो देयर एंड वी मिस हिम हियर, बट ही इज़ नॉट हियर इन टाउन। So anyway, this is the actor. These are the actors in the film. And two very special people who have almost become in-house to us. I Sachin was giving them an introduction. I was stealing my introduction. No, I think once again, wait. We'll do I'm it. Very selfish compare. Someone takes my lines, I get upset. Okay, sorry. What about you taking everyone's lines? But I want to compare. मैंने बोला कि जो भी ये पिक्चर करते हैं मेरे को होस्ट करना है ये इवेंट। वरना हमेशा होस्ट ले आते हैं, मेरे को बोलने का मौका नहीं मिलता है। तो आज मैं होस्ट कर रहा हूँ। I want to call this magical duo. जिसके साथ मेरी पिछली फिल्म भी थी, और उन्होंने इस टीज़र में जो एक मिनट या वन मिनट टेन सेकंड्स की टीज़र है उसमें एक गाना बजता है मर जाणिया, जो मेरे हिसाब से मेरे करियर का बेस्ट गाना होने वाला है। अमेजिंग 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 सॉन्ग, वेरी वेरी टैलेंटेड सचिन जिगर। I don't think we should say too much and spoil it. It's very little experience we have to even share stage with Shriram sir. I think only somebody, when somebody believes in you so much and gives you so much encouragement, is when you are able to, you know, deliver. I just hope we've been able to deliver what they want from us. Thank you. So I guess we should start with the Q&A. हम लोग खाली chair लगा। अच्छा ये आएगा, ये इतना wide है आपके पास? काफी wide है ये। School की picture है ये हम। Let's just set up the chairs so we can start the Q&A. Just 1 minute, guys. Sorry. Yeah. Nawaz sir, aap bhi please. The captain of this ship, Mr. Shriram Raghavan. And of course, the producer sahab, Mr. Vision, on stage, please. Mr. Vision. All right, ladies and gentlemen, over to you for your questions. Hi, Varun. Hello. Hi Shriram sir. Shriram ji, yahan par. Haan ji, boliye. How are you? Ek chocolatey boy ladke ko itna khunkhar banana aapke dimag mein kaise aaya? No, wo actually we were talking about the story and the casting, and it just happened when we thought of him. And he called up Dinu us waqt, you know. Then wo aaye ghar pe, Dinu ke ghar pe, and humne baat kiya film ke bare mein.
And when I was talking to him, all I got was, you know, I mean, that innocence and the hunger to do something different. And he's, I mean, in our movies, what happens is a lot of actors, I mean, I see that they love a certain kind of movies to watch and they do a certain kind of movies when they're working, you know. So here it was like a chance to kind of, I mean, this is the kind of movie he likes to watch. I mean, he loves Breaking Bad and series like Fargo and so on. So we just connected on that level and bas maza aaya. Usne haan kaha, woh bhi 4-5 din ke baad na, sochne ke baad ya. 5 din to matlab aisa script mila jo bola ki daadi banao ye banao, you will play much much older. 5 days nahi unka ek aur tha ki matlab when the whole story got over he was very excited, lekin unhone kaha ki main kyun. So I don't know, it was just kuch to tha us moment mein jo humko laga ki yahi sahi hai. To wo lekin jab hum shoot karne lage fir I mean dheere dheere jab maine khud pehli baar rough cut dekha to there are places where I got some emotion choked kind of thing, you know. So I think it's a good choice we made. Varun, aapko kitni mehnat karni padi is character ke liye, kisi se inspiration li ya fir surprise the khud ko dekh kar jab is tarah ka promo aapne dekha, apne look ko dekha to thoda sa, you know, it's बहुत अजीब है क्योंकि इसके पहले जो 3 पिक्चरें की है मैंने, देयर इज एन एक्सटेंशन ऑफ मी इन दैट. वो मैं हूँ कहीं ना कहीं, वो वरुण था जब वो 16 साल का था या 18 साल का था या 20 21 जो भी है. इस फिल्म में इट्स समथिंग दैट आई कुड बी व्हेन आई बिकम अ फादर. देर आर इमोशंस दैट आई हैवन एक्सपीरियंस्ड एज येट, बट देर आर इमोशंस दैट मैं कभी सोचता हूँ कि हाँ शायद मेरे साथ अगर ऐसा होता तो मैं ऐसे रिएक्ट करता. मैंने कोशिश की अपने आप को उस जगह में डालने की और मतलब मैं टूट जाता था ऐसे सोच सोच के कि एक आदमी इस जर्नी में जाता है तो कैसे होता. सो दिस इज़ अ टोटल पीस ऑफ आर्ट. इट्स फुल क्रिएटिविटी. आई थिंक श्रीराम ने बहुत अच्छी तरह मेरे कैरेक्टर को बनाया है. उन्होंने पूरी तरह ग्राफ किया मेरे लिए और बोला कि लिव दिस, फील दिस, ये डू. तो आई डिड सफ़र अ लॉट वाइल डूइंग दिस फिल्म, 100%. एकांत से बहुत मज़ा आया करते, काफ़ी सफरिंग हुई. बट जब मैं ये देखता हूँ, जब मैं टीज़र देखता हूँ और जब लोगों से सुनता हूँ कि क्या मतलब मुझे नवाज़ के साथ काम करने को मिला, मतलब हुमा के साथ, इतने अच्छे एक्टर के साथ, तो ये एक्सपीरियंस मिले, मतलब इट्स अ वेरी इमोशनल एक्सपीरियंस. आई कांट एक्सप्लेन इट इन वर्ड्स आल्सो. वरुण, इसमें टैगलाइन है कि आप जब किसी को दुश्मनों को जब माफ़ करते हैं तो मतलब तड़पा तड़पा कर, तो क्या ये टैगलाइन रियल लाइफ में भी आप इसे फॉलो करते हैं? मेरी मम्मी इधर बैठी है. नहीं मैं नहीं, सी इन रियल लाइफ ऑल्सो आई एम दैट टाइप ऑफ पर्सन. आई कैन फॉरगिव बट आई डोंट फॉरगेट. सो दैट इज़ वन प्रोबेबली वन थिंग दैट आई हैव सिमिलर टू रघु. बट मैं इस एक्सटेंट तक कभी नहीं जा सकता टू गो टू दिस एक्सटेंट. बट जब आपको पता चलेगा कि इस आदमी के साथ क्या हुआ है, देन यू विल अग्री देयर इज अ रीजन, देयर इज अ इमोशनल रीजन बिहाइंड एवरीथिंग. दिनेश, आपसे जानना चाहेंगे, इंडिविजुअली फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं आप, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा, कैसा लगता है? एक्चुअली जब श्रीराम एंड मी वर सिटिंग एंड एज आई सेड इन द बिगनिंग, जो मैंने बोला कि मुझे एक पिक्चर बनानी थी जो कम्प्लीटली श्रीराम राघवन है, ये लगते बड़े सीधे साधे टाइप के एकदम, यू नो, जो कंप्यूटर के सामने बैठते हैं और मतलब अगर आप बोले नहीं कि फिल्म मेकर है तो आपको लगेगा कोई सॉफ्टवेयर कंपनी में बहुत अच्छी पोजिशन है इनकी, पर इनका दिमाग, आई कॉन्ट यूज़ दैट वर्ड, इतना ऑफ है. तो कभी कभी जब वो सीन नरेट करते हैं, इन्होंने एक पहला सीन जो ये कल बात करा था जो इसने शूट किया, वो बांधने वाला सीन नरेट किया, तो मुझे लगा कि आई गॉट वेरी एंटरटेन. और मुझे ऐसा भी लगा कि मैं क्यों एंटरटेन हो रहा हूँ. सो दैट्स वाई ट्विस्टेड एंटरटेनमेंट. जब आप ये पिक्चर देखेंगे तो आप सोचेंगे मैं हंस रहा क्यों, मुझे नहीं हंसना चाहिए, सोसाइटी ने मुझे बोला इस पर नहीं हंसते, एंड दैट्स वाई. और ये लोग ने एक्चुअली, मुझे तो लग रहा था बहुत डार्क पिक्चर है बट बहुत एंटरटेनिंग पिक्चर बना दिया. हाय मिस्टर राघवन, दिस इज आरजे आलोक फ्रॉम ओएफएम आपके लेफ्ट में. सबसे पहले आपसे स्टार्ट करना चाहेंगे कि ताबड़तोड़ ट्रेलर है, तो उसके लिए बधाई देना चाहूँगा आपको, टीम को. ये जो बदलापुर है, लोगों के मन में आशंका है कि यह महाराष्ट्र का जो एक जगह है बदलापुर, वो जगह है, तो ये कितना सच है कितना झूठ है? नहीं, टाइटल में क्या है, एक मतलब एक तरह का मिस्ट्री है. बदलापुर के कई मतलब होते हैं. इस फिल्म देखने के बाद, बदलापुर एक जगह है मतलब बॉम्बे पूना के बीच में. ये कहानी पूना में सेट है, थोड़ा बहुत बॉम्बे में भी सेट है, बस यहीं के इसी एरिया की कहानी है. और बदला का मतलब तो आप जानते हैं, बदला का मतलब रिवेंज है, और बदलापुर एक जगह है, बदले का मतलब चेंज भी होता है. तो ये टाइटल मतलब एक तरह से एक मेटाफर है एक्चुअली, मतलब अबाउट अ स्टेट ऑफ माइंड. वरुण, आपसे जानना चाहेंगे, ऑडी 2 यहीं पर, स्टूडेंट यहीं पर, हमटी यहीं पर, ये फिल्म भी का पहला लुक दिखाया जा रहा है. रघु नाम जो है वो वास्तव के हिसाब से काफ़ी फेमस है इंडस्ट्री में, रघु करना. और पिछले दिनों में खबर भी आई थी कि आप बाप के रोल के लिए काफ़ी ऐसे हो गए थे कि आपको कुछ दोस्तों से भी दूरी बनानी पड़ी थी उस रोल में जाने के लिए. कितनी सच्चाई है
क्या कहना चाहिए? उससे पहले मेरा जो बेटा है पिक्चर में वो यहाँ पे है, तो उसको हम लोग स्टेज पे बुला सकते क्योंकि वो भी बहुत बहुत टैलेंटेड लड़का है। इतने कम उम्र में उसने पता नहीं कैसे ये सब कर दिया। देखो मेरा ही बेटा है, देख लो। मैं तेरा हीरो में मेरा बेटा होता तो ऐसे ही होता। उसका फेवरेट टॉय भी लेके आए हम लोग, क्रिश। काफी देसी फैमिली हम लोग। कुछ कहना चाहोगे आप प्रेस को? मैं ये मूवी देखना चाहता था लेकिन मुझे देखनी थी, इसलिए शुक्र है मेरे को देखने को मिल गई। वरुण, वरुण, हाँ जी सर, हाय, ओवर हियर टू योर लेफ्ट, हाय हाय, राइट, सॉरी। एट एन अर्ली स्टेज ऑफ योर करियर यू आर ट्राइंग टू लाइक एक्सपेरिमेंट योर विद योरसेल्फ एज एन एक्टर, व्हाट वुड यू लाइक टू से अबाउट इट एंड हाउ वुड योर ऑडियंस रिएक्ट ऑन योर लाइक एक्सपेरिमेंटल? सी, यू यूज द वर्ड एक्टर, सो व्हेन यू से द वर्ड एक्टर, एन एक्टर इज समवन हु प्लेज डिफरेंट पार्ट्स, ही इज नॉट ओनली गोइंग टू प्ले वन पार्ट और ओनली डू वन जॉनर। आई ऑनेस्टली आई लव सिनेमा, आई एम very passionate of cinema. I'm born in a house with two directors, so I eat, sleep cinema. So cinema means different genres, comedy, thriller, action, horror. You know, you entertain people in different ways. I did comedy, I've done a love story, I've done a teeny bopper film. So this was my chance that I got to do a thriller. And I knew before I became an actor that I'm going to work with Shriram Raghavan. I knew when I saw Vasaipur that I'm going to work with Nawaz. I've told him this also before. I don't know why, but it's like kind of a spiritual thing, or it's like a sixth sense kind of a thing. But I knew that I'm just fortunate I got to work with both of them in the same film at the same time. So I honestly do enjoy the thriller genre a lot. And I think that India can come up with some great ones. Kahani is one of them in recent times that I loved. And I hope Badlapur will be one as well. Varun sir, isn't this a film?